हाय फ्रेंड्स, आज मेरा गोरिल्ला ट्राइपॉड आया है जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया था। तो आज आप लोगों को दिखाते हैं कि ये गोरिल्ला ट्राइपॉड कैसा है और मुझे कितना प्राइस में मिला। तो आप लोगों को दिखाते हैं कि इसका अनबॉक्सिंग करके। तो देखते हैं। जैसे मैंने एक बार खोला पहले से ही, फिर आप लोगों को देख सकते हैं दोस्तों। ये मोबाइल में ये करने वाला है, होल्डर है, मोबाइल होल्डर से यहाँ से हम लोग ट्राइपॉड में लगा सकते हैं। देखते हैं इसका, फिर आप लोगों को दिखाते हैं खोल के। ठीक से नहीं कर पा रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि मैंने एक हाथ से मोबाइल पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, खुल चुका है ये। और ये रहा हमारा ट्राइपॉड, जो कि गोरिल्ला ट्राइपॉड है। देख सकते हैं दोस्तों, इसका लुक काफ़ी बढ़िया है, बहुत अट्रैक्टिव दिख रहा है दोस्तों। यहाँ पर हम अपना ये देख सकते हैं दोस्तों। ओके, लगा के दिखाते हैं आप लोगों को। सीधा कर लेते हैं पहले। काफ़ी स्मूथ है दोस्तों ये गोरिल्ला ट्राइपॉड। आप ये गोरिल्ला ट्राइपॉड कहीं भी ले जा सकते हैं ब्लॉगिंग के लिए, और काफ़ी ही अच्छा है। ये देखिए दोस्तों, मैंने खड़ा कर दिया। जैसा भी खड़ा कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर लगा देते हैं, यहाँ गोरिल्ला ट्राइपॉड सेट कर देते हैं। लगाना थोड़ा दिक्कत हो रहा है दोस्तों। देखिए, फिट हो चुका है। अब स्टार्ट कर देते हैं। छोड़ देते हैं दोस्तों। तो नहीं घूम रहा है दोस्तों, जैसे इतना है। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा गोरिल्ला ट्राइपॉड बन के तैयार हो गया। आप यहाँ पे अपना मोबाइल लगा सकते हैं और ब्लॉगिंग कर सकते हैं। जैसे टेढ़ा करके दिखाते हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं, आप मोबाइल लगा कर आप ये कर सकते हैं, ब्लॉगिंग कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त कर देते हैं दोस्तों। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। ये खड़ा कर देते हैं दोस्तों। आप लोगों को दिखा देते सर मोबाइल कैसे, एक ही मोबाइल है दोस्तों, इस कारण आप लोगों को हम नहीं दिखा पा रहे हैं कि मोबाइल लगा के आप ऐसा कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर।